मित्रों नमस्कार, सिद्ध आयुर्वेद चैनल पर आपका स्वागत है। आज फिर मैं एक महत्वपूर्ण नुस्खा आपको प्रस्तुत कर रहा हूँ। जैसे ही मौसम बदलता है, गर्मी से सर्दी या सर्दी से गर्मी आना शुरू होता है, तो सर्दी, जुकाम, खांसी, ये तीन समस्याएं हमको एक साथ घेर लेती हैं। गर्मी से जैसे ही सर्दी का मौसम चेंज होता है तो प्रत्येक व्यक्ति जुकाम से पीड़ित हो जाता है, उसको नज़ला हो जाता है और खांसी हो जाने लग जाती है। बार बार खांसी आती है, किसी भी प्रकार की खांसी आएगी, सूखी खांसी आएगी, बलगमी खांसी आएगी या गले में खराश पैदा हो जाएगी। तो इस प्रकार की जो समस्याएं पैदा हो जाती हैं, ये प्रतिदिन सताने वाली समस्याएं होती हैं और इसके लिए हम भागदौड़ करना शुरू कर देते हैं। डॉक्टर के पास जाते हैं, अनेक एलोपैथिक दवाई खाते हैं, उससे भी आराम नहीं आता। कुछ दिन के लिए आराम आता है, फिर से ऐसा हो जाता है या कोई नई बीमारी पैदा हो जाती है। तो इस समस्या से आपको सरलता से कैसे छुटकारा मिले, मैं एक बहुत ही आसान तरीका आपको बताने वाला हूँ। आप आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर पर जाएं और वहाँ से सिर्फ 2 औषधियाँ आप ले लें। लक्ष्मी विलास रस 20 ग्राम और गोदंती भस्म 10 ग्राम। इन दोनों को लेकर के आप एक खरल में पीस कर रखें और इसकी बराबर बराबर मात्रा में 60 पुड़िया बना लें और इसमें से एक पुड़िया सुबह, एक शाम शहद से चाट लिया करें। इस प्रकार से आप चाटते रहेंगे और पीने में हल्का सा गुनगुना पानी का प्रयोग करेंगे तो आपको इन व्याधियों से छुटकारा मिल जाएगा। ये दोनों औषधियाँ मिलकर के एलोपैथिक औषध से भी अधिक तेजी से काम करती हैं और मुस्तकिल आपको आराम आता है। आपको परमानेंट सर्दी, खांसी, जुकाम से छुटकारा मिल जाता है। बच्चों को इसमें से आधी मात्रा करके आप चटा सकते हैं, शहद से चटाइए और उनको भी इससे आराम दिलवाइए, क्योंकि बचपन से ही यदि हम प्रत्येक छोटी छोटी बीमारियों के लिए एलोपैथिक दवाई के ऊपर डिपेंड करेंगे तो आगे चलकर अनेक समस्याएं बच्चों को भी पैदा हो जाती है और फिर वे लगातार बीमार बने रहते हैं, उनको कोई न कोई समस्या पैदा होती ही रहती है। तो इस प्रकार से आप आयुर्वेद पर अधिक से अधिक विश्वास करें, आयुर्वेद को ही अपनाएं और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, क्योंकि आयुर्वेदिक औषधियाँ आपको रोग से तो छुटकारा दिलवाती ही हैं, उसके अतिरिक्त आपकी रोग से प्रतिरोधात्मक शक्ति को भी बढ़ाती हैं, आपके स्वास्थ्य में भी सुधार करती हैं। तो इस प्रकार से आप इसका लाभ उठाइए और चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारा साथ बढ़ाते रहें। इसी प्रकार से हम आपको अपना योगदान देते रहेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।